बंदे बचे नहीं जी हैं हो गया ये दो चीज आ रहा है नहीं इधर इधर बजी इधर वो कटो ना वो गड्डी में तरह सामान लियो और सामान कटो ना चावल आराम ना सेट करो और गड्डी से दो बार मैंने आप जाता हूं साइड में आगे घर का अपने भैया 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 जी भाई को कौन कितनी है लाइट बंद की थी खाली इसलिए